सुबह के टाइम चाय के दीवाने तो सभी होते हैं, लेकिन बात चाय के साथ साथ सेहत की भी हो तो काढ़ा का नाम आ ही जाता है। सर्दियों के दिनों में चाय को यदि काढ़ा के जैसे बनाकर पिया जाए तो मज़ा ही कुछ और है। सेहत भी स्वाद भी दोनों साथ साथ। तो दोस्तों बनाना शुरू करते हैं सेहत की चाय। सबसे पहले एक पैन लेते हैं और आवश्यकता के अनुसार उसमें पानी डालते हैं। क्योंकि पानी उबालना है तो फ्लेम को हाई ही रखेंगे, नो प्रॉब्लम। साथ ही साथ पानी का 1/4 दूध भी ऐड कर लेंगे। ये दूध बिल्कुल उबला हुआ है, इसे मैंने पहले से ही अच्छे से उबाल रखा था। अब इस दूध व पानी के मिश्रण को हम अच्छी तरह उबालेंगे। फ्लेम को हाई ही रखना है। अब चूँकि ये सेहत की चाय है तो हम इसके मसाले रेडी करेंगे। सबसे पहले हम लेते हैं काली मिर्च। इसके अपने बहुत सारे औषधि गुण हैं। ये है ब्लैक पेपर, लौंग, जिनके गुण हम आगे आपको वीडियो में बताएंगे। और ये है गॉड गिफ्टेड वन ऑफ द मोस्ट एंटीबायोटिक औषधि। जी हाँ, श्यामा तुलसी। ये तुलसी मेरे आंगन की। इन सारे चीज़ों को हमें खलबट्टे में बारीक कूटना है। तो चलिए कूटते हैं। केवल मैं कूटूंगी, आप केवल देखिए। कूट के इसकी चटनी बनानी है। जितना ज़्यादा कूटेंगे उतना ही लाभदायक बनेंगे। तो कूट के मैंने इसकी चटनी बना ली है। अब चलते हैं पैन की ओर। देखिए ये दूध उबलने लगा है। इसमें थोड़ी सी चाय पत्ती डालते हैं। क्योंकि सेहत की चाय है तो चाय पत्ती तो डालनी ही पड़ेगी। और इसे थोड़ी देर और उबालते हैं। तो हम बात कर रहे थे ब्लैक पेपर की। तो गले में खराश है या खांसी आ रही है, ब्लैक पेपर दोनों में फ़ायदेमंद है। साथ ही साथ हल्के फुल्के फीवर को तो ये चुटकियों में ख़त्म कर देता है। लौंग भी खराश व खांसी में फ़ायदेमंद है और ये हमारे शरीर को गर्म रखता है। तो अब हम खलबट्टे वाली चटनी को दूध में डाल देते हैं और 7-8 मिनट तक इसे पकाते हैं। लोग कहते हैं फला व्यक्ति चाय का शौकीन है, चाय का आदी है। मैं कहूँगी शौक ही पालनी है तो इस सेहत की चाय के शौकीन बने। ये आपके इम्यूनिटी को बढ़ाएगा। साथ ही साथ आपकी सर्दी जुकाम खांसी और हल्की फुल्की फीवर से दूर रखेगा। और इसको पीने से गैस की समस्या नहीं होगी, ये मेरा दावा है। आपको जितनी मिठास पसंद हो आप उतनी मात्रा में चीनी ऐड कीजिए। तो मैंने यहाँ पे 4 चम्मच चीनी ऐड किया है। अगर आप ज़्यादा चाहते हैं तो ज़्यादा डालिए या फिर कम पीना पसंद करते हो कम डालिए। क्योंकि इसमें लौंग और पीपर है तो आप चीनी की मात्रा अधिक रखेंगे तो ये आपको थोड़ी सी टेस्टी लगेगी। सुबह के टाइम चाय के दीवाने तो सभी होते हैं, लेकिन बात चाय के साथ साथ सेहत की भी हो तो काढ़ा का नाम आ ही जाता है। सर्दियों के दिनों में चाय को यदि काढ़ा के जैसे बनाकर पिया जाए तो मज़ा ही कुछ और है। सेहत भी स्वाद भी दोनों साथ साथ। खांसी, सर्दी, जुकाम या फिर वायरस बुखार की समस्या है तो मैं गारंटी देती हूँ इस चाय या फिर कहिए काढ़ा से आपको बहुत ही रिलीफ मिलेगा। अब हम इसमें स्वाद और सुगंध के लिए एक हरी इलायची डालेंगे।
दोस्तों हरी इलायची को अक्सर तभी डालना चाहिए जब आपका चाय लगभग तैयार होने वाला हो। कहने का मतलब हरी इलायची को ज़्यादा नहीं पकाना चाहिए, ज़्यादा पकाने से इसका सुगंध व स्वाद फीका हो जाता है। तो दोस्तों ये सेहत की चाय बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अंग्रेजी में बोले तो इट इज़ टोटली रेडी टू सर्व। तो इसे फटाफट छान लेते हैं। मैं 4 कप में सर्व करती हूँ। एक मेरे लिए, एक जो वीडियो बना रहा है उनके लिए, एक जो वीडियो देख रहा है उनके लिए और एक जो चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसके लिए। अब आप कहेंगे मेरे लिए नहीं है क्या? अरे भाई आपके लिए 2 कप है, क्योंकि व्यूअर भी आप हैं और सब्सक्राइबर भी आप हैं। तो दोस्तों यह सेहत की चाय आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दीजिए। वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर करें ताकि बाकी लोगों को भी इसका लाभ मिल सके। कमेंट बॉक्स में अपने अनुभव जरूर शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई क्रिएटिव रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।